Hello everyone, I am Saveri and I am your mentor for your UGC NET Economics exam. In this video, we are going to learn the MCQ questions of your statistics subject. This particular subject is very important when it comes to your UGC NET Economics because this is getting very very creative and very interesting every year. So keeping that in mind, maine aapke liye MCQ questions yahan pe design kiye hain. We are going to solve these questions and we are going to revise the concepts related to those questions so that you revise everything right here. So before getting into the video, please subscribe to our YouTube channel and press the bell icon so that you never miss any update. So starting with the very easy question, question number one, the wealth of industrialists are measured in rupees. What is true about the mean and the variance? So the part A is the unit of mean are in rupees and the unit of variance are in rupees square. B part is the unit of mean and variance both is in rupees. C part is the unit of mean is in rupees, variance does not have any unit. So the D part is the unit of mean is in rupees, but the unit of variance is in rupees under the root. So this particular question is very simple, but it lets me explain a lot of concepts. So let me know in the chat box what do you think is the correct answer. We'll learn the concepts together. So jo mean ka formula hota hai for arithmetic mean is it is summation of your x observation and divided by your n. And the weighted mean भी एक concept होता है जिसके अंदर we actually calculate the weighted average of our observation. So we actually associate weights with each observation जिसके अंदर हम n मतलब कि आपके observation के number से नहीं calculate कर रहे, we are just concentrating on those weights. तो अगर ऊपर आपकी जो observation है x वो उसका कुछ unit होगा तो ऊपर units आ जाएंगे. आपकी यहाँ पे units क्या है? Rupees and divided by n. एन के तो कोई भी यूनिट्स नहीं है तो आपको ये पता चल गया जो मीन है उसके यहाँ पे इंडस्ट्रियलिस्ट वाले क्वेश्चन में रुपीज रहेगी आपकी यूनिट्स. लेट्स डिस्कस सम प्रॉब्लम विद मीन अगेन. तो मीन जो है आपका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और उससे बहुत क्रिएटिव क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं. सो वी शुड लर्न एवरी सिंगल कॉन्सेप्ट रिलेटेड टू दिस पर्टिकुलर एवरेज. सो फर्स्ट प्रॉब्लम इट विद द मीन इज वी कैनॉट लोकेट it graphically. So you could actually locate your median graphically and you could actually locate the mode graphically, but for the mean you need to calculate from your above mentioned formulas. Next is you're extremely affected by the outliers. So when your first observation and last observation have a huge difference between them, then the mean gets affected by it and you cannot get a central tendency. कोई भी एवरेज निकालते हो, फॉर एग्जाम्पल योर मीन, आपका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये रहता है ये देखना कि मैं अपने सेंट्रल टेंडेंसी को एक्सप्लेन कर पा रहा हूँ कि नहीं. और उस वजह से अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम हो जाती है कि वो एक्सट्रीम्स पे डिपेंड होता है बहुत ज्यादा आपका वेरिएबल, देन इट इज वेरी रॉन्ग ऑन द पार्ट ऑफ दैट पर्टिकुलर एवरेज. नेक्स्ट इज योर इन अ स्क्यूड ऑब्जर्वेशन मीन कैन नॉट एक्सप्लेन द डेटा. सो जो मीन होता है अगर कोई भी स्क्यूनेस नहीं है, दैट इट इज द मिडल पार्ट ऑफ योर नॉर्मल कर्व. अगर स्क्यूनेस होती है, फॉर एग्जाम्पल ऐसे पॉजिटिव स्क्यूनेस है या फिर ये कर्व कुछ ऐसा दिख रहा है जिससे मतलब नेगेटिव स्क्यूनेस है, इन दोनों केस में योर मीन इज नॉट अ गुड काइंड ऑफ एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल फॉर योर होल सैंपल. क्यों? क्योंकि अब आपके मॉडल में स्क्यूनेस आ गई है और मीन जो है वो सेंट्रल टेंडेंसी को एक्सप्लेन नहीं कर पाएगा. लेट्स डिस्कस द नेक्स्ट. नेक्स्ट इज योर फॉर्मूला ऑफ वेरिएंस. सो वेरिएंस का फॉर्मूला इज 1/n इनटू समेशन ऑफ योर ऑब्जर्वेशन माइनस योर मीन का स्क्वायर. सो ऑब्जर्वेशन और मीन दोनों के जो यूनिट्स होते हैं वो रुपीज के टर्म्स में है एंड वी आर कैलकुलेटिंग द स्क्वायर ऑफ दोज टर्म्स. तो वी आर कैलकुलेटिंग रुपीज स्क्वायर. सो नाउ वी नो कि जो आपके वेरियंस है उसके जो यूनिट्स हैं दे आर रुपीज स्क्वायर. ये बहुत सारी आपकी जो वेरियंस होती है इसकी इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होती है आपकी कभी भी इकोनॉमिक्स से रिलेटेड या स्टैटिस्टिक्स कोई भी आपको ऑब्जर्वेशन बनानी हो, बिकॉज इट इज वेरी ह्यूज, बिकॉज यू टेक अ स्क्वायर टर्म्स और स्क्वायर होने से वेरियंस की वैल्यू बहुत ज्यादा आती है. सो बहुत ज्यादा वैल्यू जब आती है किसी भी चीज की आप पिन पॉइंट नहीं कर सकते हो कि ये चीज इज दिस मीनिंग इज दिस. सो फ्रॉम द वेरियंस यू आर एक्चुअली ट्राइंग टू कैलकुलेट द डिस्पर्जन ऑफ द ऑब्जर्वेशन. डिस्पर्जन का मतलब क्या है कि ये मीन से आपके इसका डिस्टेंस क्या है.
bell curve ka, and when you are not able to explain it with a very small number, actually your variance does not help you. So what do you do? You calculate the square root of this observation, that is your standard deviation. Aur jab aap root kar doge kisi unit ka bhi, to bhi aapko rupees milenge. तो आपको ये पता चल गया स्टैंडर्ड डेविएशन का जो कि यूनिट है दैट इज रुपीस. मैंने काफी सारी बुक्स में ये वाला जो पर्टिकुलर आंसर है वो गलत देखा है, बट नाउ यू नो द करेक्ट आंसर इज द यूनिट ऑफ मीन्स इज इन रुपीस एंड द यूनिट ऑफ वेरियंस इज इन रुपीस स्क्वायर. सो योर करेक्ट आंसर इज पार्ट ए. आई होप यू हैव बीन आंसरिंग इन द चैट बॉक्स एंड विल डिस्कस द नेक्स्ट क्वेश्चन. What does the following diagram represent? So, ये आपके दो यहाँ पे variables बने हुए हैं x and y, and these are the plotting related to that. And you need to select की what does it represent. Part A is no autocorrelation, B part is no heteroscedasticity, C part is no multicollinearity, and D part is no correlation. So let's discuss correlation first. So correlation क्या होता है, आपके दो वेरिएबल कैसे रिएक्ट कर रहे हैं एक दूसरे को. फॉर एग्जाम्पल आप अगर लॉ ऑफ डिमांड ही लो तो प्राइस एंड क्वांटिटी का आप रिलेशनशिप देख रहे होते हो. सो यू से व्हेन प्राइस इंक्रीजेस देन योर क्वांटिटी डिमांडेड फॉल्स. तो ये तो एक जनरल लॉ हो गया, दिस इज समथिंग दैट यू नो. बट कोरिलेशन आपको बताता है कि कितना इंक्रीज या डिक्रीज होगा आपका क्वांटिटी डिमांडेड विद द चेंज ऑफ योर प्राइसेस. सो द डिग्री ऑफ दैट इंक्रीज ऑफ डिक्रीज इज गिवन बाय योर कोरिलेशन. सो अगर पॉजिटिव कोरिलेशन होती है तो ये एक अपवर्ड ग्राफ बनता है. दिस इज वेरी स्ट्रांग पॉजिटिव कोरिलेशन. और बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं होगी कोरिलेशन तो ये थोड़े स्कैटर्ड दिखेंगे आपको दो ऑब्जर्वेशन, एंड दिस इज योर वीक पॉजिटिव कोरिलेशन. ऐसे ही नेगेटिव जो स्लोप होती है उसका मतलब होता है नेगेटिव कोरिलेशन डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व का. ऐसे ही आप एक नो कोरिलेशन का केस भी देख सकते हैं यहाँ पे, जहां पे जो सारा स्कैटर्ड है, कोई भी ऑब्जर्वेशन कुछ भी हम रिलेशन नहीं निकाल पा रहे, एवरीथिंग इज स्कैटर्ड. सो लेट्स डिस्कस द नेक्स्ट टॉपिक. योर नेक्स्ट टॉपिक इज नो ऑटो कोरिलेशन. सो ऑटो कोरिलेशन के लिए देखने के लिए हम ग्राफ प्लॉट करते हैं टाइम ऑन योर एक्स एक्सिस एंड एटी दैट इज योर स्टोकेस्टिक एरर ऑन योर वाई एक्सिस. तो आपकी रैंडम एरर्स जो आती हैं आपके मॉडल में, रिग्रेशन मॉडल में, आप ये लेते हो. सो ऑटो कोरिलेशन को आप बहुत ईजी एग्जाम्पल से समझ सकते हो. अगर नो ऑटो कोरिलेशन का एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल यू मेक अ टाइम टेबल फॉर योर यूजीसी नेट प्रिपरेशन. सो यू आर थिंकिंग कि आई विल टेक 3 months टू क्रैक दिस एग्जाम. ओके, सो 3 months का आप अपना टाइम टेबल प्रिपेयर कर लेते हो. बट आपको जब आप तैयारी कर रहे हो तो आपने कुछ डेफिनेटिव डेज दिए होंगे हर एक सब्जेक्ट के लिए. When you come to the statistic topic, you actually realize कि ये तो बहुत ही ज़्यादा interesting topic है और इसको मैं 5 दिन लेने के बजाय सिर्फ 1 दिन ले लूँगा. बट ऐसा हुआ आपकी प्रिपरेशन के टाइम पे कि कोई फैमिली फंक्शन आ गया विच यू हैव टू अटेंड टू, तो वो आपकी प्रिपरेशन में एक्स्ट्रा डेज ऐड कर देगा. तो दैट इज योर पॉजिटिव इंक्रीज इन योर थॉट प्रोसेस कि आपको 3 महीने से ज्यादा लगेंगे. सो आपको एक तरीके से तो कम टाइम लग रहा था और दूसरे टाइप से आपको ज्यादा टाइम लग रहा था. तो क्या हो गया कि आपके ये, लेकिन नो ऑटो कोरिलेशन का मतलब है कि आपका स्टैटिस्टिक्स का जो आपका इंटरेस्टिंग आपको लगा है स्टैटिस्टिक्स एंड द फैमिली फंक्शन इज नॉट रिलेटेड टू ईच अदर. ये एरर्स तो हुई आपके पूरे 3 महीने के आपके सेटअप में, जो आपने सोचा था कि मुझे 3 महीने लगेंगे ये प्रिपरेशन में, लेकिन ये दोनों एरर्स आपस में रिलेटेड नहीं है. सो दीज आर इंडिपेंडेंट. दिस इज द केस ऑफ योर नो ऑटो कोरिलेशन. बट आपके क्या एक ऑटो कोरिलेशन का केस हो सकता है? फॉर एग्जाम्पल आप वही प्रिपरेशन कर रहे हो एंड एवरी डे यू मेक अ मिस्टेक कि यू डू नॉट एक्चुअली कैलकुलेट द नंबर ऑफ टाइम द नंबर ऑफ आवर्स दैट यू नीड टू गिव फॉर योर मील एंड योर स्लीप. तो आप हर रोज वही मिस्टेक कर रहे हो. आप सोच रहे हो कि एवरी डे आई हैव 24 hours टू स्टडी एंड यू आर मेकिंग दैट मिस्टेक एवरी सिंगल डे. सो ये एक क्यूमुलेटिव एक एरर हो जाएगी और आपकी नेक्स्ट डे की जो एरर है वो डिपेंडेंट है आपकी पिछले दिन की एरर से. सो ये एक ऑटो कोरिलेशन का केस हो जाएगा वेयर योर एरर टर्म्स आर रिलेटेड टू ईच अदर. सो दिस इज द केस ऑफ ऑटो कोरिलेशन. नेक्स्ट इज योर नो हेटरोस्केडास्टिसिटी. इस डायग्राम में एक्चुअली यू हैव हेटरोस्केडास्टिसिटी. अगर यहाँ पे ये जो वेरियंस है ये सेम होती
तो आपका केस होता नो हेट्रोस्केडास्टिसिटी का. लेकिन ये हेट्रोस्केडास्टिसिटी एग्जाम्पल जो यहाँ पे दिया हुआ है ग्राफ, यहाँ पे हेट्रोस्केडास्टिसिटी है. हेट्रोस्केडास्टिसिटी का मतलब है जो आपकी वेरियंस है एरर टर्म की वो मिनिमम नहीं रही है. उससे क्या होगा, आप एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे अपने वेरिएबल को अच्छे तरीके से. सो दिस इज योर हेट्रोस्केडास्टिसिटी. नेक्स्ट इज योर मल्टीकुलिनैरिटी. मल्टीकुलिनैरिटी का मतलब होता है आपके दो अगर रिग्रेशन मॉडल में इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स हैं तो उनका आपस में कोई ना कोई रिलेशन है. ये डायग्राम आपके दिमाग में अगर पॉपअप कर जाए मल्टीकुलिनैरिटी सोचते हुए तो आप कभी भी कंफ्यूज नहीं करोगे ऑटो कोरिलेशन, हेट्रोस्केडास्टिसिटी और इनमें मल्टीकुलिनैरिटी में. जब एक्स थ्री और आप ये देखो कि वाई का कुछ रिलेशन है एंड आपके जो एक्स वन है उस और एक्स टू का कुछ रिलेशन है, अगर ऐसा हो कि एक्स वन और एक्स टू में भी कुछ रिलेशन आ गया, फॉर एग्जाम्पल ये एक्स थ्री है आपका एक और वेरिएबल, तो अगर आप ये देख पा रहे हो कि x1 और x3 का कुछ ना कुछ रिलेशन है आपस में, कुछ ना कुछ ये एरिया है जहां पे वो कोइंसाइड करते हैं, तो दिस इज द केस ऑफ मल्टीकुलिनैरिटी, जिसके अंदर आपके जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल हैं उनका कुछ ना कुछ आपस में रिलेशन है. इफ दैट इज नॉट द केस वेयर x1 एंड x3 आर एक्चुअली इंडिपेंडेंट गिवन दिस पर्टिकुलर डायग्राम, तो आपके मॉडल में कोई भी मल्टीकुलिनैरिटी नहीं है. दिस मल्टीकुलिनैरिटी इज ओनली फॉर दोज काइंड ऑफ रिग्रेशन मॉडल वेयर यू हैव मोर देन वन एक्सप्लेनेटरी वेरिएबल, मोर देन वन xi. सो कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, नाउ यू नो ये जो डायग्राम बना हुआ है स्केटर डायग्राम, यहाँ पे यू हैव अ केस ऑफ नो कोरिलेशन. सो डी इज योर करेक्ट आंसर. आई होप यू हैव बीन आंसरिंग इन द चैट बॉक्स एंड वील डिस्कस नेक्स्ट क्वेश्चन. Next question is, which of the following statistics can be denoted as the center of gravity? So, our options are mean, median, mode and variance. And let me know in the chat box what do you think is the correct answer. We'll learn the concept together. अगर आपके मॉडल में कोई भी asymmetry नहीं है, that means your model is symmetric और उसमें कोई भी skewness भी नहीं है. Skewness ना होने का मतलब क्या है? आपको एक symmetrical graph मिलेगा like this. This is your normal diagram and if it is looking like this, where your mean, median and mode, all three are equal and they are represented by this particular point where it is dividing your normal curve, your bell curve in two parts in 50-50%, तब तो आपका जो model है वो symmetrical है. अब आपको जो center of central tendency बताता है, मतलब center of gravity का मतलब है कि जहां पे सबसे ज्यादा कोई भी observation accumulated होगी और उससे ज्यादा दूर कोई भी observation नहीं होगी, so that particular statistics is actually your mean. Mean है वो statistic क्यों? क्योंकि आप सारे observation का sum करते हैं और फिर उसको divide करते हैं, तो सारे observations को incorporate करके एक center of gravity बनता है कि जहां पे हम सारे के सारे observation को incorporate कर रहे हैं, so that is your mean. मीडियन क्या होता है कि जो आपके जो ऑब्जर्वेशंस हैं उसको 50-50 में डिवाइड करें. एंड मोड इज एक्चुअली द टर्म विच इज कमिंग मोस्ट ऑफ द टाइम्स इन योर मॉडल. सो दैट इज योर मोड. जो भी ऑब्जर्वेशन, एक पर्टिकुलर ऑब्जर्वेशन सबसे ज्यादा बार आएगी आपके मॉडल में, दैट इज योर मोड. सो कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन, नाउ यू नो कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी जो है वो मीन है. सो ए इज योर करेक्ट आंसर. आई होप यू हैव बीन आंसरिंग इन द चैट बॉक्स एंड विल डिस्कस द नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हेन टू इवेंट्स आर सेड टू बी इंडिपेंडेंट इफ द अकरेंस ऑफ वन, सो यू नीड टू सी व्हाट ऑफ द फॉलोइंग ऑप्शंस एक्चुअली केटर टू योर प्रॉपर्टी ऑफ इंडिपेंडेंस ऑफ योर ऑब्जर्वेशन. सो ए पार्ट इज इफेक्ट द प्रोबेबिलिटी ऑफ अदर, बी पार्ट इज प्रिवेंट्स द अकरेंस ऑफ अदर, C part is makes the probability of other as zero, D part is does not affect the probability of any other, and we'll learn the concept together. So, अगर आप एक probability calculate करते हो from an urn, ये आपका एक pocket है where you are calculating कि green balls draw करने की क्या probability है. So, what you are going to do is you are going to divide the number of your green balls divided by the total number of balls in your urn. Next is your probability of blue ball. अब blue ball को आप जब draw करोगे,
then you are actually calculating the number of blue balls divided by your green balls. अब ये दोनों जो इवेंट्स हैं, if they are not related to each other, if they are independent of each other, जो इनकी probabilities होनी चाहिए वो independent होनी चाहिए. So this actually says कि probability should be independent of each other. So coming back to your question, so now you know कि जो probabilities हैं, it should be like that कि does not affect the probability of other. So D is your correct answer and this explains your question. I hope you have been answering in the chat box and we learn the question number 5. So choose the correct relationship between AM, that is your arithmetic mean, GM your geometric mean and HM your harmonic mean for the symmetrical distribution. A is GM is greater than AM, AM is greater than HM. So this is one relation. Next is AM is the greatest, then GM, then HM. C part is HM is the greatest, AM is the is next to it and the GM is the smallest. And D part is none of the above. So let me know in the chat box what you think is the correct answer and we'll learn the concept. So ये आपका एक relation होता है कि जिसमें root mean square जो होता है that is the greatest, AM is the small, it's smaller than that and then comes the GM and then comes the HM. So ये बहुत easily आप एक mathematical induction से कर सकते हैं. यहाँ पे मैंने पे आपके लिए formula जो है सारों के list कर दिए हैं where RM is your root mean square is actually the addition of the square terms of each observation divided by the number of the observation that you are considering and you are calculating the root of that and the mean is again the summation of the observation divided by the number of terms. GM is under the root AB. AB are the multiplication of your observation and the harmonic mean is actually the mean of the reciprocal of your observation. So आप यहाँ पे calculate कर लेना इन सबको और ये एक relation निकल के आता है from this given observation. अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो यहाँ पे inequality है. So ये सिर्फ greater than नहीं है, यहाँ पे equality का भी sign है. वो कब hold करेगी? Only and only if your A is equal to B. तो अगर आप सिर्फ दो observation को consider कर रहे हो and those two observation should be equal, तो ही आपकी जो observation है वो आपको ऐसा result देगी कि आपकी equality hold करेगी. So coming back to your question, now you know कि आपका AM should be greatest, then GM, then HM. So your correct answer is D. D is your correct answer and I hope you have been answering in the chat box. So ये आपका statistics का भी topic complete करवा दिया मैंने. If you think कि आपको और किसी subject में कोई भी problem आ रही है, तो let me know in the comment section. I'll take up those subjects also and keep preparing all the very best. I am sure you are going to crack this exam and thank you and have a nice day.